तो बच्चों देखो हमारे पास कितने ढेर सारे खिलौने हैं। आओ चलते हैं, पास चल के देखते हैं कौन कौन से खिलौने हैं बच्चों। तो बच्चों देखो हमारे पास जेसीबी है। और बच्चों देखो इसका पहिया क्या हो गया है। चलो इसमें ढूंढते हैं कहाँ है इसका पहिया। अरे ये तो नहीं है बच्चों, इसका पहिया क्या हो गया है। लगता है यही है बच्चों, चलो इसको फिट कर देते हैं अपने जेसीबी में। अरे वाह बच्चों देखो हमने इसका पहिया लगा दिया है, कितनी सुंदर लगने लगी बच्चों, देखो कितनी सुंदर चल रही है। अरे वाह बच्चों, चलो इसको रख देते हैं और देखते हैं और कौन कौन सा सामान है। अरे वाह ये तो थार है बच्चों देखो। तो बच्चों चलते हैं इसका पहिया ढूंढ ले, इसका पहिया क्या होगा। इसका तो पहिया है ही नहीं बच्चों, चलो ढूंढते हैं कहाँ पे रखा है इसका पहिया। बच्चों मिल ही नहीं रहा है। अरे वाह ये तो ट्रैक्टर है बच्चों, कितना सुंदर लग रहा है। ये क्या है देखो, इसकी दो आंख भी है बच्चों। तो बच्चों देखो इसका थार का पहिया मिल गया है, चलो लगा देते हैं। तो बच्चों देखो इसका पहिया हमने लगा दिया है, अब कितनी सुंदर लग रही है, देखो कितनी सुंदर चल रही है। चलो इसको एक साइड में रख देते हैं और देखते हैं कौन कौन सा सामान है। अरे वाह बच्चों ये क्या है देखो इसको, ये तो डम्फर है बच्चों, देखो कितनी सुंदर लग रही है। चलो इसको भी रख देते हैं और देखते हैं क्या है। तो बच्चों देखो ये तो बहुत इसकी बुरी हालत बन गई है, देखो कितना टूटा हुआ है। चलो इसको हम बना देते हैं। अरे वाह बच्चों देखो इसका पहिया हमने लगा दिया है, कितना सुंदर लगने लगा है, देखो कैसे चल भी रहा है बच्चों, देखो कितना सुंदर चल रहा है। अरे वाह बच्चों चलो इसको भी रख देते हैं और देखते हैं कौन कौन सा है। अरे वाह ये तो गुड़िया रानी है, बैठे हुए हैं। अरे वाह बच्चों देखो सोनालिका ट्रैक्टर है। और बच्चों ये दो सरकारी ट्रैक्टर हैं, इसमें कोई नाम ही नहीं है। और देखो ये क्या है, अरे वाह ये गन देखो चला रहा है जीप में बैठकर, चलो इसको रख देंगे और देखते हैं क्या है। अरे वाह ये क्या है बच्चों, ये किसका पहिया है, चलो ढूंढते हैं किसका पहिया है ये। चलो ढूंढते हैं बच्चों इसका सामान कहाँ पे है। अरे वाह बच्चों ये क्या है देखो, हाथी है, यही है बच्चों उसका सामान, ट्रैक्टर है ये तो, चलो इसको लगा देते हैं। अरे वाह बच्चों देखो हमने इसका लगा दिया है, पर इसकी टाली क्या हो गई है बच्चों। चलो ढूंढते हैं हम इसकी टाली कहाँ पे है, हमें तो कहीं दिख ही नहीं रही है बच्चों, कहाँ पे रखी हुई है। लगता है यही है उसकी टाली, चलो इसको भी हम लगा देते हैं। तो बच्चों देखो इसकी हमने टाली लगा दिया है, देखो अब ये माटी ढोने लायक हो गया है, चलो इसको भी रख देते हैं। तो बच्चों देखो हमारे गुड़िया रानी और टकला सेठ के पास इतना ढेर सारा खिलौना है। और ऐसी वीडियो देखने के लिए गुड़िया रानी और टकला सेठ के चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके बाय बाय बच्चों।